स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के साउंड के बारे में। तो कभी कभी होता है कि कंप्यूटर या लैपटॉप में साउंड की प्रॉब्लम हो जाती है, वो हमें नहीं सुनाई देती है। तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? उसमें होता क्या है, कभी कभी उसमें हमारा क्रॉस बन के आ जाता है जहाँ पर हमारा साउंड बना होता है। तो उस प्रॉब्लम को यदि हमें सॉल्व करना है तो क्या करना होगा, चलिए देखते हैं। तो हमें आना होगा स्टार्ट बटन पे और यहाँ करना होगा हमें राइट क्लिक। अब आपका स्टार्ट बटन, ये हमारा विंडोज़ 8 है, कोई भी हमारा विंडोज़ हो उससे मतलब नहीं है। तो आपको वहाँ स्टार्ट बटन पे जाना है और राइट क्लिक करके देख सकते हैं डिवाइस मैनेजर लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। डिवाइस मैनेजर पर क्लिक करते ही हमारे सामने एक डिवाइस मैनेजर का पेज ओपन होकर आएगा। अब आपको क्या करना है, आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स। तो आप यहाँ देख सकते हैं एरो बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ हमें दो ऑप्शन दिख रहे हैं, हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस और दूसरा है इंटेल डिस्प्ले ऑडियो। तो यहाँ आपके कंप्यूटर में और भी ऑप्शन हो सकते हैं, मैं भी आपको यहाँ पहले वाले पर करना है राइट क्लिक। और राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेगा। पहला है सर्च ऑटोमेटिकली फॉर अपडेटेड ड्राइवर सॉफ्टवेयर एंड सेकंड है ब्राउज माय कंप्यूटर फॉर ड्राइवर सॉफ्टवेयर। तो अब क्या करना है, देख सकते हैं पहले वाला जो हमारा ऑप्शन है वो उसके लिए हमें इंटरनेट की रिक्वायरमेंट होगी। तो हम आते हैं दूसरे वाले में, इसको हम क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। तो अब देख सकते हैं यहाँ ब्राउज करने के लिए ऑप्शन आ रहा है और उसका यहाँ लिखा हुआ है लेट मी पिक फ्रॉम अ लिस्ट ऑफ डिवाइस ड्राइवर्स ऑन माई कंप्यूटर। तो आप क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये पिक कर लेगा। उसके बाद यहाँ आप क्लिक करके नेक्स्ट कर दीजिए और फिर यहाँ से आपको करना है यस। उसके बाद क्या होगा, जो ड्राइवर होगा आपका ड्राइवर सॉफ्टवेयर वो इंस्टॉल हो जाएगा। फिर आपको करना क्या है, यहाँ से आपको सिंपली क्लोज कर देना है और यहाँ से आपको सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करके जब आपका सिस्टम दोबारा से ऑन होगा तो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आज की वीडियो में आपने जाना कि कैसे हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो यदि आपको पसंद आती है तो शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।